सर्द और खुश्क मौसम है। इस मौसम में नज़ला, ज़ुकाम और खांसी हर एक को परेशान करते हैं। चलिए आइए मैं आपके साथ एक बहुत आसान सी रेमेडी शेयर करती हूँ। मुझे भी एक हफ्ते से ज़ुकाम, बुखार और खांसी थी, तो मैं अपने लिए बनाती रही, सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ। नज़ला ज़ुकाम के बाद के असरात से फ़ौरी आराम के लिए आप भी ये टी बनाइए। बहुत आसान है और बहुत इफ़ेक्टिव है। गले को आराम देता है और पुरसुकून बनाता है और आपके सर दर्द को भी कम करता है। एक पैन में 3 कप पानी डाला और इसे हल्का सा बॉयल आने दिया। अब इसमें एक टुकड़ा दालचीनी का धोकर डाल दिया और जब इसमें बॉयल आ गया तो एक छोटा टुकड़ा अदरक का बारीक स्लाइसेस काट के इसमें ऐड करना है। हल्का सा बॉयल आए तो इसमें बड़ी इलायची के 5-6 दाने ऐड करने हैं और इनको भी हल्का सा पकाना है। साथ ही यहाँ पर 2 हरी इलायची ऐड कर लेनी है। इन सारी चीज़ों को थोड़ी थोड़ी वक्फे से ऐड करके थोड़ा थोड़ा पकाना है। सबको एक साथ ही डालकर बॉयल नहीं करना, नहीं तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता। एक साथ सारी चीज़ों को पानी में डालकर बहुत सा पकाने से सारी चीज़ों का टेस्ट बहुत ख़राब हो जाता है और हमें वो टेस्ट नहीं मिलता जो हमें चाहिए। तो इसलिए सारी चीज़ों को हम वक्फे वक्फे से डालेंगे और थोड़ा थोड़ा सा पकाएंगे। अब यहाँ पर मैंने एक चुटकी काली पत्ती ऐड की है और इसमें हल्का सा उबाल आने दूँगी, क्योंकि ज़्यादा पत्ती ऐड करने से इसका कलर चेंज हो जाएगा और मुझे यहाँ कलर नहीं चाहिए, सिर्फ टेस्ट चाहिए। अब मैंने इसमें गुड़ के 2 टुकड़े ऐड कर लिए हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। गुड़ से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। गुड़ पानी में अच्छी तरह से पककर हल हो चुका है। अब हम आखिर में ग्रीन टी की चंद पत्तियाँ ऐड करेंगे, चूल्हा बंद करेंगे और इसे कवर करके दम पे रख लेंगे। हमारी टी को दम लग चुका है। अब हम इसे कप में डालते हैं और आपको दिखाते हैं इसकी फाइनल लुक। तो ये है हमारी टी की फाइनल लुक। अगर टी की फाइनल लुक ऐसी आती है तो टेस्ट भी बहुत लाजवाब होगा। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत पसंद आएगी। अब मुझे इजाज़त दें, खुश रहें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।